हेलो फ्रेंड्स मैं सरोश खान एनलपी स्टैमरिंग कोच पुना से आज मैं आपको कोई डीप इंसाइड्स बताना चाहता हूँ कि आपकी एक्च्वल में स्टैमरिंग कहा है मेरे केस में मेरी स्टैमरिंग जो थी वो इद्दम टंग के लेवल पी थी मैं जब बात करता था या फिए स्टैमर करता था तो मेरा टंग का मोव्मेंट एबनॉर्मल हो जाता था and some vibrations create हो जाते था ने मेरे टंग में automatically लिए तो ऐसा क्यूंग होता है क्यूंकि जब हम stimer करते है और हम stimer बच्पन से करते आ रहे हैं तो उस level पे कुछ तो abnormality like chest का pain, tongue का movement, speech का muscles का movement एक अपने subconscious level पे जाके बैठ चुका है like जब हम लिखते हैं तो हमें कुछ efforts नहीं लगाना पड़ता है क्यूंकि हम बच्पन से ही लिखते आ रहे हैं और हमारे subconscious level पे वो stored है in the same way हमारी जो stammering के जो feelings वो हमारे tongue, muscles में रहते हैं और वो बच्पन से ही हमारे subconscious level पे जाके stored है अब इसे identify कैसा करें बहुत simple है guys मेरे case में जब में मेरे bosses या senior authority के साथ में बात करता था तो मेरी stammering काफी होती थी, काफी बढ़ जाती थी तो मैंने visualization में उस event को मेरे सामने लाया और मैं जब भी बात करने वाला था उसके पहले अपने अंदर क्या-क्या feelings आ रही है क्या-क्या vibrations आ रहे है वह मैंने identify की इतना specific identify की के मेरे tongue में एक vibrations आ रहा है like slow and steady vibration जिसकी इससे मेरे tongue का movement नॉर्मल नहीं हो पा रहा है in a similar pattern मेरा facial यह सब patterns में ने identify की तो guys first rule है कि आपको अपना stammering identify करना है अभी identify करने के बाद में उससे हमको उस pattern को change करना होगा अभी वह simple है कैसे change करे कि हमको फिर से उसी visualization में जाके उस pattern को replace करना होगा like जब हम बात करने वाले होगे उस pattern को हमको पकड़के अपने body से निकालके भीना सोचे बात करना होगा जैसा जैसा आप यह practice करते जाओगे आपका stammering level बहुत कम होते जाएगा और in the similar pattern आप बहुत अच्छे fluent speaker बन जाओ गया और अगर आपको मेरी जादा help चाहिए तो आप मुझे इस number पर contact करके मिसे बात कर सकते thank you झाल झाल